ગોસ્વામી શ્રી તુલસીદાસજી મહારાજની જયંતિ છે તો સૌપ્રથમ તો આપ સૌને તુલસીદાસજીના પાવન અવસરની વધાય હો તુલસી જયંતિની વધાય હો તુલસી જયંતિની વધાય હો રામાયણના રસિકો માટે રામચરિત માનસના मानसકારો માટે આજનો દિન કંઈક સવિશેષ છે એનું કારણ કે એમના માટે એમના જીવનનો કોઈ આધાર સ્તંભ હોય તો એ છે રામચરિત માનસ એટલે રામચરિત માનસની ચોપાઈઓ મારા તમારા જીવનમાં એન કે એને પ્રકારે કંઈક ને કંઈક નવી ઉર્જાનો નવી નવી વાતોનો સંચાર કરે છે ત્યારે તુલસી જયંતિના પાવન અવસર એકાદ બે ચોપાઈઓના માધ્યમે તુલસીદાસજી મહારાજના ચરણોની અંદર વંદના કરીએ રામચંદ્ર ગુણ ભરને લાગ

तो स्वामी जी कह रहे हैं कि हमारे खराब समय के माध्यम से हमारे पास फ्रेंड्स हैं, हैं। सात मित्र है। उसमें से पहला, तुलसी पहला मित्र है धीरज जब भी हमें कोई विपत्ति आती है तब पहला मित्र हमारा है धीरज धीरज रखिए धर्म यानी दूसरा धर्म माने हमारी जो प्रॉपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी जो फरज है वो दूसरा मित्र है धीरज धर्म तुलसी असमय के सखा धीरज धर्म विवेक विवेक की बात आती है तब रामचरित मानस की वो चौपाई का आश्रय आवश्यक ही आवश्यक है बिनु सत्संग विवेक न हो सत्संग के बिना भी विवेक नहीं मिलता और सत्संग राम की कृपा से प्राप्त होता है मतलब पहला धीरज दूसरा धर्म तीसरा विवेक चौथा है साहस डेरिंग पावर होना चाहिए साहित्य जब जब हम कोई मुश्किल में आपत्ति में आ पड़े तब हमारे पास जो इंडियन लिटरेचर है हमारे जो धार्मिक शास्त्र पुराण है उसका आश्रय करें साहस साहित्य सत्यव्रत सत्यम वद उपनिषदों के माध्यम से हम लोग कहते हैं सत्यम वो तो सत्य व्रत भी हमारा एक मित्र है और अगर कोई भी नहीं है तब हमारे पास एक लास्ट वाला जो सेवेंथ फ्रेंड्स है वो है राम एक कुछ हो या ना हो सिर्फ एक फ्रेंड होना चाहिए वो वो लास्ट वाला फ्रेंड राम भरो सो Gerardo.